चांदी एक बड़ी और सुंदर गाय थी। वह बहुत ज्यादा दूध देती थी। उसका मालिक पहले बहुत अच्छा था। वह रोज प्यार से चांदी को चारा खिलाता और पीठ थपथपाता। लेकिन धीरे धीरे वह लालची हो गया। वह दिन में बार बार दूध निकालने लगा। चांदी दुखी हो गई। उसने दूध देना बंद कर दिया। मालिक को अब एहसास हुआ कि मैंने उसकी सेवा नहीं, सिर्फ लालच किया। उसने चांदी से माफी मांगी, फिर से उसे प्यार दिया, हर दिन ताजा चारा खिलाया। कुछ ही दिनों में चांदी फिर से दूध देने लगी, मीठा और बहुत सारा।